हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका आज के ग्राउंडिंग ईगल ब्लॉग्स के नए एपिसोड में। और इस एपिसोड में हम लोग देखने वाले हैं जिप्पो का लाइटर। मैंने कल ही मंगाया, तो चलो आप लोगों को दिखाता हूँ पहले उसके कुछ सिनेमैटिक शॉट्स। और उससे पहले हम लोग मिलते हैं मायरा और सिद्धार्थ से। सिद्धार्थ, हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। तो गाइस ये है अपना जिप्पो लाइटर। इसके साथ जो है मुझे 125 ml फ्यूल जो है फ्री मिला है। वो जिप्पो की साइट पर इन दिनों स्कीम चल रही है। और ये हमारा जिप्पो लाइटर पिंक मैटी कलर में, ये इसकी सारी डिटेल्स। भवर सेल्स करके कंपनी है जो इनकी इंडिया में पार्टनर है और जो इंपोर्ट कर रही है सारे लाइटर्स। यहाँ पर मैंने ये माइक इसलिए रखा है ताकि मैं जिप्पो की जो एक आइकॉनिक साउंड है, जो क्लिक है, वो आपको सुना सकूँ। ये क्या ज़बरदस्त लाइटर है यार। फिनिशिंग देखिए इसकी गाइस, बेबी पिंक कलर है मैट फिनिशिंग के अंदर। और हाथ में इतना प्रीमियम फील हो रहा है कि पता लगता है कि यार कोई लग्जरी है आपके हाथ में प्रोडक्ट। अब इसकी क्लिक आपको सुनाता हूँ। उम्मीद है वीडियो में वो क्लिक आ रही होगी अच्छे से। चलो अब दोस्तों इसे फटाफट से जो है रिफ़िल कर लेते हैं। रिफ़िल क्या मतलब, हाँ कल मैंने इसमें थोड़ा फ्यूल डाला था टेस्ट करने के लिए। जिप्पो का मैंने देखा कि अक्सर इसको जो है लोग, ये देखिए क्वालिटी मुंह से बोलती है यार। ये जो इसमें होल दे रखा है, मैं यहीं से फ्यूल थोड़ा बहुत डालूंगा इसके अंदर, क्योंकि इसमें ऑलरेडी फ्यूल है, मैंने कल डाला हुआ। और सोकिन होने देते हैं, उसके बाद फिर दोबारा उसमें थोड़ा और डालेंगे। कुछ चीज़ के अंदर फ्यूल सोकिन हो गया तो थोड़ा और डालते हैं। मेरे ख्याल से इतना काफ़ी रहेगा। ये मैंने इसके अंदर वापस इसलिए लगाया था ताकि जो फ्यूल है, अगर यहाँ से कुछ लीक हो तो वो अंदर ही रहे इसके। ओके, अब इसको 2 मिनट के लिए रख देते हैं। ये तब तक मैं आपको इसका दिखाता हूँ इस बॉक्स के अंदर। और इसका जो बिल है वो मैंने बिल अंदर रख दिया। इसका बिल भी मुझे साथ में मिला, जिसके अंदर इसकी लाइफ टाइम गारंटी है। ये कुछ इसका यूज़र मैनुअल है, फ्लिंट्स वगैरह कैसे लगानी है, विक कैसे लगानी है, और कुछ ऐसा इसका बॉक्स है। बॉक्स भी इसका बड़ा अच्छा प्रीमियम है। ओके, अब आपको इसको क्लिक करके दिखाता हूँ कि क्या इसका ज़बरदस्त साउंड है। ये चलो अब इसे फायर करते हैं दोस्तों। अब अपना लाइटर जो है फायर करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसके आगे लिखा हुआ था कि जिप्पो ये एक विंड प्रूफ लाइटर है, तो चलो ये भी चेक करके देखते हैं थोड़ा सा। चलो इसे चेक करते हैं। इतनी आसानी से तो नहीं बुझ रहा है यार ये। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जिप्पो लाइटर का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग बताऊंगा। जो DVM 112 माइक था डिजिटेक का, मैंने वो एक्सचेंज किया। उसके बाद मैंने लिया वूक का माइक। वूक का क्या रिव्यू था वो भी आपको बताऊंगा। प्लस अभी करंट में जो मैं IZI-X यूज़ कर रहा हूँ उसका क्या रिव्यू है, ये सब मैं आपको बताऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर। हाय गाइस, आज व्लॉग तो हो ही गया फिनिश, लेकिन मैं वापस शूट करूंगा। मेरे पापा क्या कर रहे हैं? वो उसको ना फ्लिक है।